एक दिन जंगल में बंदर और भालू की मुलाकात हुई। बंदर बहुत चंचल था और भालू बड़ा ही शांत था। एक दिन बंदर ने भालू से कहा, हम दोनों मिलकर एक दूसरे की मदद करें। भालू थोड़ा सोचने के बाद बोला, ठीक है। बंदर चढ़कर पेड़ पर जाता और फल तोड़ लाता, जबकि भालू नीचे बैठकर उन फलों को खाता। बंदर और भालू दोनों की दोस्ती दिन ब दिन मजबूत होती गई। उन्होंने भी यह सीखा कि दोस्ती में ताकत होती है और एक दूसरे की मदद से ही सब कुछ आसान हो सकता है। इस तरह बंदर और भालू की दोस्ती ने जंगल में सबको यह सिखाया कि एक दूसरे का साथ हमेशा मजबूत बनाता है।